हूँ भाई, चला ले तो मैच है, मैं चलाता नहीं है। चलाओ ना तो। उतार ले, आप कहाँ होना उतार लग जाओ। म्हणजे काम काम बोलते हो तर या तुम हंच को डालता हूँ। उधर आ जाओ, मन जाएगा। ध्यान बैग दिया ना फर्स्ट है। चंद चंद भाई फंस चला हालते डिस्कनेक्ट होगी। ना नहीं। मैं कार में है, चढ़ा लेना, दो दुनिया ड्रॉप करना। कर रहे। हाँ। पोचंकी। पीछे एक स्क्वाड उतरिया। नीचे उतरे के सामने होता फर्स्ट तो लूट लिया। सब बात। ओ पीछे लूट डाले हैं। अस्तगफुरुल्लाह। भैया इसकी माँ की 11 बजे गन्नीच मिल रही है। हाँ अगर भाई बचाओ भाई। कहाँ है भी तो। Enemies ahead! Enemies ahead! मार कैंसिल करा हुआ। भैया तुम्हारी माँ गन्ना मिलने तक आता क्या हो रहा है। हम्म। ये सलमान खान जैसा चलेगा लेकिन। बूस्टर से झाली मार, नको समझ बूस्टर में नहीं आ बूस्टर रहा झाली कौन नको सा मारा। बूस्टर झाल्या ना जे कौन सा मारा दिशा चल रहा है ना। म्हणजे दिख रहा नहीं वो चारा। लवड़ा गन्ना नहीं गया भी नहीं इनकी माँ की मर जा रही चल मार मार भाई, को। पीछे पीछे है। ए, ऊपर आदमी है तो पीछे है, 4 नंबर कौन है? चंद भाई अभी फिरो। वाइट वाइट अभी फिरो चंद भाई, घर के ऊपर है तो। ये वेन बोल रहा हूँ ये मैं। क्या मेरे को ये मैं क्या मैं बोल बॉक्स रहा में। हूँ। गया चंद भाई तो गए आयो तू भी गया इसकी चंद माँ की तू भी गया थो चंद इसकी माँ ए जा पिक्चर भाई लोडिंग में जल्दी बाहर रहे। उसे नॉकआउट करियो देख रहा है अकेला को। फोन भी ना करो जा हम जाने सामने छान सामे लेफ्ट में छान लेफ्ट में झाड़ कने हाँ झाड़ झाड़ कने करने केला केला है। है। देख के लाया देख के लाया आजा आजा रिपीट करा जल्दी भक्का। यो आ रहा तेरे को बहुत छुआ भारी रहा मरे है जान नीचे। भी अब। ओ जा हम उसे बॉक्स में क्या एक नॉकआउट हम करा। ग्रीन डॉट सा यूज ये ना कोटी किसे। सो पड़ी है। ये बॉक्स में बंदे देख बहुत सामने क्या आ रहा। अकेला चला करा दे खदर मेरे घर का ना आ रहा था। तुम्हें क्या करें चंद भाई? एल्दल रो वो तो आप पूरा बटन ही सब प्लेयर नहीं है। अबर है गन्ने है क्या करता।
जा भी हूँ हम बोल रहा नहीं मेरा बॉक्स में जा भी नंबर का ना होगा पीछे आया अकेला आने का ये इसके क्या खत्ते हैं खजर जंग कर रहा है तू ए इसकी माँ की वो गन उठा तक आगा तूने जगह तो पूरे मिल जाते मार को ये देखो जा पे जंप कर ला उधर है बाजू घर में आना देख कर कोई जा दवा अकेला राइट साइड में वहां देख खड़े दवा नीचे रोड हाँ पर सामने राइट में है देख रोड पर भाग कर आ क्या उसे मत किल का हिसाब नहीं आता कि बोट को मारा था हाँ मार दे उसे मारा मारा ऊपर जा मारा जाओ ऊपर ऊपर नॉकआउट कर दिया हाँ हाँ नॉकआउट कर पा है जा रहा भाग रहा हूँ रिव्यू देने गया था दवा दवा में चेक कर दे लेने आ रहा था सामने से बोट कहाँ है रे सामने से दवा था ऊपर है देख और बस ज्यादा मार दे वाच की बॉक्स की ये देख रहा है कोचिंग कुछ जाओ हेलमेट मिला तुझे कितने किलो अंगर है खबर 15 करे एट एक झंडा रेसिंग है सागर पे ये ड्रॉप देख ले मिल जाती आया इसकी मां क्या हो ऊपर का सोचा मैं वारिंग ना सुअर का बच्चा होना उन्हें काम मिला हम बैठ गया रहती है एक बार अब बात इन रहा
Marked a location. Marked a location. किसको मार रहा है? नहीं रे रे नहीं स्कोप में है मेरा गला नहीं ले रहा, क्या पहाड़ के उधर है करूं? सुना है। स्कोप में है उसका मंजा पड़ा इसका मारा अभी। ये मार वत्ता ये करे स्कोप ध्यान रखे पहाड़ के पीछे है तो। ओ उन जगह इसको 5-7 दिन देखेंगे। जिना फुल लेफ्ट से आ रहा एकला झाड़ गने छे झाड़ गने जे केला है झाड़ गने है उन्हें केला हाँ वो झाड़ गने केला है छोटे घर का नेक लागा वो कर ला वहां जोन गाना हो ना। ठीक है M24 R98 में नहीं सामने घर का निकला ऐसा कहा था। हाँ ओ छोटे घर का केला है ऑलरेडी हाय देख लो को मैं मैंने घर से बाहर निकला बस वो कार 90 वाला देख रहा है इधर ही जा, ड्रॉप के बाजू है नहीं है। एक वो घर है अभी इधर का आया लेफ्ट होगा छोड़ा विचार। नहीं रे मर रहा हाँ उन्हें चाहा। हाँ अब क्या करूं बोलो नहीं इधर सारा उधर सारा आता मार दिया मुझसे फायरिंग कर ला बस चुप रहा होगा ले क्या बात करते हैं आई